हेलो दोस्तों, तो ये रेल की पटरी और सामने कोई रास्ता भी नहीं है और ये लंबी सी खाई है। आप देख ही सकते हैं कितनी लंबी खाई है और इसके सामने ट्रेन चलती और ये इसका क्या होता है देखते हैं। इससे पहले जिसने भी लाइक नहीं किया है दोस्तों, प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब करें दोस्तों। सामने रास्ता भी नहीं है और देखते हैं ट्रेन और नीचे खाई पे गिरती और नीचे है कार जो कि वो बच गए बार बार। और इतनी लंबी ट्रेन नीचे गिरते हुए भाई, वो ट्रेन का हाल तो देखो भाई, माल सामान गिर गया खाई पे पूरा भाई, एक बार बार बच गया कार वाला भाई।